morning and welcome to today's class. Today we have to take the new chapter, the chapter number 3 of class 12 CBSE. Although this is not any prescribed, prescribed norm that we have to follow this particular serial order, that chapter number 1, 2, 3, and so on. This year, due to this COVID-19, some thing have been reduced, some the syllabus have been reduced, so that we have considered this as the third practical of electricity. This practical is to find the internal resistance of primary cell or Laplace cell by means of potentiometer, by potentiometer in fact. You know, potentiometer itself is a device by which we have to find out the potential difference between two points. And here we have to find out the internal resistance of a primary cell, and which primary cell we have to get? We have to get Laplace cell. Okay. Now, what are the apparatus used? Potentiometer, battery alternator, Laplace cell itself, a resistance box, plug piece, jockey, galvanometer, connecting wire, and rheostat. These are the components we have to use. You can see it's a big circuit. These are the components we have to use here. What is the theory? That in open circuit, what is the potential difference across the two points of neutral point and the first end of potentiometer? That length is L1. And where we get zero deflection, that is the neutral point comes, that is your L1. Similarly, the point when we switch on the plug, that is there is one once the resistance box plug is switched off, उसको प्लग नहीं लगाते जिस समय हम लोग, उस समय है वो ओपन सर्किट कहेंगे, दैट इज ओपन सर्किट. इन एन ओपन सर्किट पोजिशन ऑफ न्यूट्रल पॉइंट फ्रॉम द फर्स्ट एंड ऑफ पोटेंशियोमीटर कितना है, वो L1 है. सेकेंड केस व्हेन इट इज प्लग इन, दैट इज इट इज ऑलरेडी इन द सर्किट, पोटेंशियोमीटर रेजिस्टेंस बॉक्स इज इन द सर्किट, वो क्लोज सर्किट हो गया. सो रेजिस्टेंस को भी सर्किट में लेना पड़ता है. उस केस में हम लोग देखते हैं कि जो न्यूट्रल पॉइंट आ गया कुछ काम आता है, वो डिस्टेंस होता है L2. तो ये एक जनरल आइडिया हो गया L1 एंड L2 का. फिर एक कॉरेस्पॉन्डिंग रेजिस्टेंस पे ही आएगा, अलग अलग रेजिस्टेंस दे देंगे तो L2 बदलता रहेगा, L1 चेंज नहीं होगा, क्योंकि L1 जो है बिना रेजिस्टेंस के था तो L1 विल रिमेन कॉन्स्टेंट, पर इट इज L2 विच चेंजेस. ओके, नाउ वी हैव टू हैव दिस फॉर्मूला R इक्वल टू कैपिटल R, R1 अपॉन L1 अपॉन L2 माइनस 1. L1 इज द डिस्टेंस कॉरेस्पॉन्डिंग टू न्यूट्रल पॉइंट in the open circuit and it is neutral point in the closed circuit. Okay, now let us come to the circuit arrangement. This is our circuit arrangement. You can see four wires, but it is not exactly four wires, but the one wire itself has so many turns, and it is a single wire. It is each wire is of 1 meter length, therefore 1, 2, 3, 4, it is approximately 4 meter, slightly more than 4 meter length. This wire is considered, it is clamped on a wooden platform, horizontal platform. You can see yourself once the apparatus is shown to you. Now, आपको देखिए समझने के लिए बहुत जरूरी है यहाँ पर जो पहला एंड होगा, जो पहला नॉब पड़ा रहेगा, इट इज कॉल्ड ए, नॉब ए, और दूसरा है नॉब बी. नॉब ए से पहले ही आप तीन कनेक्टिंग वायर जोड़ दें, और नॉब बी से केवल एक. तो नॉब बी ए से जो तीन जोड़ा, एक को बैटरी के पॉजिटिव, बैटरी एलिमेंटर के पॉजिटिव, एक को सेल के पॉजिटिव से, सेल जो लेप्लाची सेल उसके कार्बन बॉन्ड होता है पॉजिटिव, और एक को रेजिस्टेंस बॉक्स के एक एंड से जोड़ देंगे. रेजिस्टेंस बॉक्स में दो एंड होंगे, एक से जोड़ देंगे. तो इसका हिसाब हो गया. अब देखिए बैटरी का जो नेगेटिव टर्मिनल है, ब्लैक टर्मिनल है, उसको जोड़ देंगे रेजिस्टर के नीचे से, एंड रेजिस्टर के ऊपर वाले को जोड़ देंगे एक प्लग की K1 से. प्लग के का दूसरा एंड यहाँ जो बी वाला लटक रहा था इसका था, उसको प्लग की का दूसरा एंड से जोड़ देंगे. तो इसका सर्किट कंप्लीट हो गया, और इसी से हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस इस सर्किट में देते, जिसको किससे कंपेयर करते, इस वाले सेल के EMF से कंपेयर करते. कंपेयर करके ही हम लोग यहाँ पर पोटेंशियल ग्रेडियंट तैयार करते और पोटेंशियल डिफरेंस से वहाँ पर न्यूट्रलाइज करते. जब गैल्वेनोमीटर के दोनों एंड्स में एक ही पोटेंशियल हो जाए, उस समय आपको गैल्वेनोमीटर रीडिंग जीरो दिखाएगा, वही न्यूट्रल पॉइंट है, और उसी को ही हम लोग को निकालना है यहाँ पर हर केस में. देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ये आप किस साइड का सर्किट देखिए, इधर का कंप्लीट हो गया,
रजिस्टर ब्लॉक्स का दूसरा एंड खुला है उसको जोड़ देंगे टी से, दूसरे की के टू, के टू का दूसरे एंड से दो तार जोड़ देंगे, एक को नेगेटिव ऑफ सेल, एक को गैल्वेनोमीटर से जोड़ देंगे। गैल्वेनोमीटर का दूसरा एंड खुला है उसको सीधा जोड़ देंगे जॉकी से, जॉकी विल स्लाइड ऑन दीज वायर्स ऑन दीज लाइन्स। ओके, ये पहला रो, दूसरा रो, तीसरा, चौथा, इनमें स्लाइड करेगा, न्यूट्रल पॉइंट को लाएगा, जहां वो जॉकी जिस पॉइंट पे न्यूट्रल पॉइंट दिखाएगा तो दैट विल गिव यू that distance is counted. If T is open, then that will be L1. If T is closed, then this will be your L2. ये तो आपका L1 L2 हो गया। और इसका observation जब इस तरह का है, T2 is open, तो distance क्या हो जाएगा? ये L1 दिखाएगा neutral point position। कहाँ से? यहाँ से। जैसे यहाँ पर है मान लीजिए तो 1 meter, 2 meter होने के बाद फिर इतना count कर लेंगे, तो 2 meter मान लीजिए 30 centimeter लिखा है तो 2 meter 230 सेंटीमीटर हो जाता है। यहाँ पे एक स्केल बीच में लगाया जाता है जिसमें दोनों तरफ का जीरो है। आपको ज्यादा कंफ्यूजन नहीं है, आप ये समझ लीजिए आपको काउंट यहाँ से करना है, उसके हिसाब से आपको काउंट कर लीजिएगा। ठीक है, दिस इज योर L1, नाउ दिस इज योर L2। वेल K2 इज स्लो, इसको जब क्लोज कर देंगे, K2 जब क्लोज कर देंगे तब ये स्लो सर्किट हो जाएगा, एक रेजिस्टेंस बॉक्स से रेजिस्टेंस निकाल लेंगे, एंड देन कॉरेस्पॉन्डिंग गैप रेजिस्टेंस वी विल चेक द जीरो पॉइंट, जहां पर भी आएगा वो हो जाएगा एन टू। एन टू हमेशा L1 से छोटा होता है, एन टू क्लियर है, तो वाला आर यहाँ पर उतार लेंगे, फिर L1 तो वही रहेगा, L2 बदलता रहेगा, आर बदलता रहेगा, आर के हिसाब से L2 बदलता रहेगा, एंड बाय दिस वी कैन डिटरमाइन द वैल्यू ऑफ इंटरनल रेजिस्टेंस। और लेट अस सी द एक्चुअल एपरेटस। Now you see, this is the actual experimental setup, and what are the components I am showing? This is just galvanometer. This is your jockey. You can see this jockey can slide over this. Okay, and this is your battery eliminator. It is graduated in gold. For 12 volt we can measure. We are fixing at 4 volt. And this is the rheostat. By means of this, we can change the current. We can change the current. Okay. And this is your left lens itself, and it is anode, this cathode. This is positive terminal, this is negative terminal. These are the two plug keys. I have already joined the circuit so that this will not be any problem in giving more time to explain. Okay, these are the two plug keys. This is your resistance box. This is your resistance box, and the main item, the main object is this one. This is your potentiometer. You can just observe this potentiometer. It has 4 rows of wire, but it does not mean it is 4 meter. But it does not mean that 4 different wires, but same wire is taken in turn. पहला turn यहाँ पर, दूसरा turn यहाँ पर. तो अब इसके मतलब क्या है कि एक तार गया यहाँ से, ये turn किया. ठीक है, फिर यही तार यहाँ से आकर दूसरा टर्न करके यहाँ पर आ गया, एंड फाइनली इट गोज टू दिस वन। तो आप देख सकते हैं कि इट इज ओनली 4 मीटर वायर, सेम वायर इज गिवन इन 4 टर्न्स। तो अब इसके बाद हम लोग करते क्या है, यहाँ पर देखिए 2 स्केल भी रखा है, 1 सेंटीमीटर 2 सेंटीमीटर। आप एक ही स्केल यूज करेंगे 4 मीटर के लिए, जिससे कि आपको मेजरमेंट में कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, ओके। तो फर्स्ट पार्ट हमने जैसे आपको बताया कि आप इस सर्किट ऑन कर देंगे, और इसको चेक करने के लिए आप जो रेजिस्टेंस बॉक्स वाला जो की है उसको निकाल देंगे। अब ये ओपन सर्किट हो गया, इस पर चेक करने के लिए पहले हम लोग इसको यहाँ पर प्लेस करेंगे एक फ्रेम में, देखिए एक्सट्रीम लेफ्ट चार है, दूसरे में करेंगे
that once I press the jaw key at end A, then it gives your right side deflection, right hand side deflection. When we press it on point B, तो इट गिव्स लेफ्ट हैंड साइड डिफ्लेक्शन. तो इसके मतलब सर्किट आपका सही है. तो आपने चेक कर लिया लेफ्ट एंड राइट में. अब आपको न्यूट्रल पॉइंट आना है क्योंकि ओपन सर्किट है. ऐसे करके हर एक में करके देखेंगे तो इन दोनों पॉइंट्स, इन दोनों वायर के बीच में न्यूट्रल पॉइंट आने वाला. ऐसे करके हम बारी बारी से वहां पर चलाते जाएंगे और वी कैन अराइव द न्यूट्रल पॉइंट. नाउ वी गेट दैट न्यूट्रल पॉइंट. हियर वी कैन सी दिस कम्स इन फोर्थ वायर, एक मीटर, दो मीटर और ये हो गया आपका तीन मीटर. तीन मीटर के बाद यहाँ से चलते हैं, यहाँ से जीरो स्टार्ट करेंगे 333, क्योंकि यहाँ पर 33 दिख रहा है. तो आप समझ लीजिए कि 333 सेंटीमीटर आया आपका L1 फर्स्ट इंफॉर्मेशन के हिसाब से, जब इतने सेटिंग में, दो वोल्ट की सेटिंग में. ठीक है, अगर मैं ये सेटिंग चेंज कर दूँ, 4 वोल्ट की सेटिंग करें, तो आप देखिए इसमें बदल जाएगा सेटिंग. अब इन दोनों के बीच में आएगा. देख सकते हो आप कितने कम में आ गया. 4 वोल्ट का सेटिंग में ये आ गया आपका 100 सेंटीमीटर था ही. एंड देन वी कैन सी इट मूव टू दिस साइड 64, तो ये हो जाएगा 164. तो आप देखिए आपके दो वोल्ट में 33 आ रहा था, 4 वोल्ट में आ गया आपका जस्ट उसका हाफ 164. तो इस तरीके से हम लोग इसको इतना नहीं करेंगे, पहले 2 वोल्ट पे सेट करके रखेंगे, एक बार फिर चेक कर लेंगे. ये और ये अपोजिट आ रहा है और न्यूट्रल पॉइंट के लिए हम लोग देखते हैं. न्यूट्रल पॉइंट बिल्कुल एग्जैक्टली उसी जगह ही आ रहा है जहां पर पहले आ रहा था. तो इस तरीके से आप लोग ने चेक कर लिया L1 का पोजिशन. अब हम लोग L2 करेंगे क्लोज सर्किट. क्लोज सर्किट में ये यार जो की दिख रहा है आपको, जो रेजिस्टेंस बॉक्स के साथ दिया है उसको मैंने जोड़ दिया और रेजिस्टेंस बॉक्स में से 5 ओम का रेजिस्टेंस हम निकालेंगे. 5 ओम का रेजिस्टेंस निकालेंगे. अब आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस बॉक्स में ऐसे सब बना हुआ है, 50, 20, 10, 5, 1. वी हैव टू टेक आउट दिस 5 ओम, देन दैट मीन्स इन द सर्किट वी आर इंट्रोड्यूसिंग 5 ohm resistance. Then again we check the system. दोनों opposite आ रहे हैं तो इस तरह सर्किट तो सही चल रहा है. तो हम लोग अब फिर इसे एक बार इसके ऊपर न्यूट्रल पॉइंट देखेंगे. फर्स्ट एंड सेकेंड में ही आएगा. ध्यान दीजिएगा 2 वोल्ट चल रहा है, 2 वोल्ट में आपका 333 आया था L1. ये L2 मैं निकालने जा रहा हूँ. L2 आपका यहाँ पर आ गया 1 सेंटीमीटर प्लस 63 सेंटीमीटर में यह आपका L2 आया. किस रीडिंग में, जबकि इनपुट वोल्टेज आपने एलिमिनेटर से 2 वोल्ट सिलेक्ट करके रखा है. ये क्लोज सर्किट है तो L2 कितना आ गया आपका 162. 162 पे आपका L2 आ गया. और L2 आने के बाद आपने क्या किया, L1 आपको मालूम है कितना आपने निकाला, 333 अपॉन 162 करेंगे लगभग 2 आ जाएगा. तो 2 माइनस 1 जो फॉर्मूला ने आपको दिया है कि R ब्रैकेट के अंदर L1 अपॉन L2 माइनस 1, यहाँ पर L2 आपने L1 कितना दिया 333 और L2 कितना आया था 163. ठीक है, तो उसको डिवाइड करेंगे, माइनस 1 करेंगे, जो आएगा ब्रैकेट के बाहर R दिया हुआ, R अपने 5 ओम निकाला. ठीक है, तो 5 ओम इनटू दैट करेंगे तो स्मॉल R यानी कि इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ नेकलेंचेसल आ जाएगा.
वो लगभग जो है 4-5-6 ऐसे ही आता है। मैक्सिमम वैल्यू अगर इसका आ जाए कैलकुलेशन से तो 15 के आसपास आएंगे मैक्सिमम। और मिनिमम अगर आप देखें तो मिनिमम 1.5-1.6 ओम आता है, इससे कम नहीं आता। तो अभी हमारा बिल्कुल क्लियर आ रहा 5 ओम इस रीडिंग में आया। ऐसे हम सर्किट रीडिंग अलग अलग रेजिस्टेंस लेते जाएंगे, फिर 4-5 रीडिंग लेने के बाद आपको L1 वही रहेगा, L2 बदलता रहेगा। ध्यान दीजिएगा L1 वही रहेगा, क्योंकि आपको ये नहीं चेंज करना है, आपको 2 वोल्ट को चेंज नहीं करना है। 2 वोल्ट रखा, 2 वोल्ट की स्टैंड रीडिंग लेना है, ठीक है। जो 2 वोल्ट में आपने L1 तो निकाला, ऐसे L2 का भी 4-5 रीडिंग ले लेंगे करस्पॉन्डिंग टू डिफरेंट आर डिफरेंट रेजिस्टेंस टेकन फ्रॉम रेजिस्टेंस बॉक्स। तो ये निकालने के बाद आप वो टेबल में रख देंगे और आपको कई एक स्मॉल आर आएगा उनका एवरेज ले लेंगे, दैट विल बी योर फाइनल। ओके, दैट इज द फाइनल रीडिंग। विद दैट वी हैव कंप्लीटेड दिस। थैंक यू।